हेलो गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करेंगे एक क्यूब को। चलिए गाइस जल्दी से हम ओपन कर लेते हैं अपने इस पैकेज को। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को एक लाइक दे दीजिए और हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए हम अनबॉक्स कर लेते हैं अपने इस पैकेज को। तो ये हो चुका है हमारा क्यूब अनबॉक्स। और चलिए बॉक्स हम रखते हैं साइड में और इसको भी जल्दी ओपन कर लेते हैं। फटाफट रखते हैं साइड में। ये गाइस तो ये क्यूब ले लो मुझे भेजा है और ये गाइस हमारा बिल होगा जरूर। तो चलिए हम गाइस रखते हैं साइड में। तो ये गाइस हमारा क्यूब ले लो का 3x3 ड्रिफ्ट जो कि स्टिकर्ड वर्जन। तो जल्दी से हम बॉक्स ओपन कर लेते हैं। खुल जा भाई। गाइस तो ये गाइस क्यूब ले लो का ड्रिफ्ट 3x3 स्टिकर्ड वर्जन। तो चलिए देखते हैं इसकी टर्निंग कैसी है। तो ये तो काफ़ी स्मूथ है गाइस, बट ये अभी थोड़ा सा अनकंट्रोलेबल लग रहा है। तो मुझे लगता है कि मुझे इसे थोड़ा सा इसके स्कूप मुझे टाइट करना होगा, तो इसके बाद बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। चलिए गाइस देख लेते हैं इसकी कॉर्नर कटिंग कैसी है। तो अगर मैं इसे यहाँ पर रख के करूँगा इस तो आसानी से कर ले रहा है। थोड़ी सी आगे में बढ़ाऊँगा इसे तो थोड़ा सा एफर्ट लग रहा है, बट कर ले रहा है। और अगर इसे बिल्कुल यहाँ पे रख के करूँ तो ये गाइस ये नहीं कर पा रहे हैं। अब रिवर्स की बात करते देखते हैं गाइस, तो रिवर्स भी इतना कर ले रहा है और इससे आगे नहीं कर पा रहे। सो गाइस मुझे तो ये इस प्राइस रेंज में काफ़ी सही लगा। आपको भी अगर खरीदना होगा तो आप खरीद सकते हैं, लेकिन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। इसका प्राइस है गाइस 180। वैसे मैंने फ्लिपकार्ट से खरीदा है, तो आप भी जरूर इसे गाइस खरीद सकते हैं। तो गाइस मुझे काफ़ी अच्छा लगा, आप भी जरूर से खरीद सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। थैंक यू गाइस।